मुंबई में बीएमसी अधिकारियों द्वारा कंगना रनौत के कार्यालय के कुछ हिस्सों को गिराने के एक दिन बाद एक्ट्रेस कंगना रनौत ने गुरुवार को मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे पर सत्ता के दुरुपयोग का आरोप लगाया। कंगना रनौत ने महाराष्ट्र सरकार पर निशाना साधा और कहा कि उनकी आवाज दूर तक जाएगी। इस घटनाक्रम में फिल्म जगत के कई लोग कंगना रनौत के समर्थन में आगे आए हैं। कंगना रनौत ने शिवसेना के नेतृत्व वाले बृहन्यू मुंबई नगर निगम की गुंडों से तुलना करते हुए कई ट्वीट पोस्ट किए, जिसमें राज्य सरकार को एक मिलावटी सरकार कहकर मराठी संस्कृति को याद करने की नसीहत दी गई है। वहीं बता दें कि कंगना रनौत बुधवार को ही अपने गृह राज्य हिमाचल प्रदेश से मुंबई लौटी है। उन्होंने आरोप लगाया है कि शिवसेना के टकराव के कारण महाराष्ट्र सरकार उन्हें निशाना बना रही है। शिवसेना नीत बीएमसी ने बुधवार को कंगना रनौत के बांद्रा स्थित बंगले में किए गए कुछ अवैध निर्माण को तोड़ दिया था। हालांकि बंबई हाई कोर्ट ने बाद में प्रक्रिया पर रोक लगाने का आदेश दिया था। गौरतलब है कि मुंबई पुलिस और महाराष्ट्र के बारे में कंगना के एक हालिया बयान के विवाद खड़ा हो गया है। उन्होंने दावा किया था कि वो मुंबई में असुरक्षित महसूस करती हैं। इसके बाद शिवसेना के नेता संजय राउत ने उनसे मुंबई वापस नहीं आने को कहा था। संजय राउत के इस बयान के बाद एक्ट्रेस ने मुंबई की तुलना पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर से की थी। कंगना ने रंकापा शिवसेना कांग्रेस की राज्य सरकार पर तंज कसा और कहा कि शिवसेना की विचारधारा से समझौता किया गया है। वहीं बता दें कि कंगना रनौत ने ट्वीट किया, जिस विचारधारा पर श्री बाला साहिब ठाकरे ने शिवसेना का निर्माण किया, आज शिवसेना ने सोनिया सेना बनकर उसने सत्ता के लिए ये विचारधारा बेच दी है। जो गुंडे मेरी पीठ के पीछे मेरे घर को तोड़ते हैं, उन्हें नागरिक निकाय ना कहें, संविधान का अपमान ना करें। कंगना रनौत ने ठाकरे को भाई भतीजावाद का एक प्रमुख उदाहरण बताया, जो उनकी आवाज को दबाने के लिए सत्ता का दुरुपयोग कर रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि कंगना ने आगे लिखा है, आपके पिता के अच्छे कर्म आपको धन दे सकते हैं, लेकिन आपको सम्मान अर्जित करना होगा। आप मेरा मुंह बंद कर देंगे, लेकिन मेरी आवाज मेरे बाद 100 करोड़ लोगों में गूंज उठेगी। आप कितने मुंह बंद करेंगे? आप कितनी आवाजें दबाएंगे? कब तक आप सच्चाई से दूर भागेंगे? आप वंशवाद के एक उदाहरण के अलावा और कुछ नहीं है। इस घटना में कंगना को मिले समर्थन के लिए उन्होंने लोगों का धन्यवाद किया। उन्होंने एक ट्वीट और किया, मेरे कई मराठी दोस्त कल फोन पर रो रहे थे। कुछ ने मुझे मदद के लिए कई संपर्क दिए। कुछ लोग घर पर खाना भेज रहे थे, जिसे मैं सुरक्षा प्रोटोकॉल के कारण स्वीकार नहीं कर सकी। उन्होंने कहा, महाराष्ट्र सरकार की शर्मनाक हरकत से मराठी संस्कृति और गौरव को ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए। फिल्म जगत के कई लोगों ने बीएमसी की कार्रवाई की आलोचना की। एक्ट्रेस दिया मिर्जा ने कहा कि वो कंगना रनौत का कार्यालय गिराने के साथ साथ रिया चक्रवर्ती के साथ हुए उत्पीड़न और दुर्व्यवहार की भी निंदा करती है। उन्होंने कहा, ये पक्ष लेने के बारे में नहीं है, ये अन्याय के खिलाफ आवाज उठाने के बारे में है। याद रखें कि ये आपके साथ भी हो सकता है। वहीं आपको बता दें, फिल्मकार रीमा कागटी ने ट्वीट कर कहा, मैं कंगना के कार्यालय गिराने और रिया के उत्पीड़न की निंदा करती हूँ। हाँ, मैं इन दोनों चीजों के खिलाफ खड़ी हो सकती हूँ। एक्टर रेणुका शाणे भी कंगना रनौत के समर्थन में सामने आई। हालांकि उन्हें कंगना रनौत की मुंबई की पीओके से तुलना करने वाली टिप्पणी पसंद नहीं आई, लेकिन उन्हें बीएमसी की ये कार्रवाई निंदनीय लगी। शाणे ने लिखा, आपको कितना नीचे गिरने की जरूरत नहीं है। मुख्यमंत्री कृपया हस्तक्षेप करें। हम फिलहाल एक महामारी से निपट रहे हैं। क्या हमें इस अनावश्यक नाटक की आवश्यकता है? कश्मीरी पंडितों पर फिल्म बनाने के फैसले को लेकर फिल्म निर्माता अशोक पंडित ने कंगना रनौत का समर्थन किया। वहीं आपको बता दें, उन्होंने कहा,
उसने एक त्रासदी पर फिल्म बनाने की इच्छा व्यक्त की है और हम इसमें उनके साथ हैं। मुझे यकीन है कि ये फिल्म रिलीज होने पर हमारी त्रासदी सही तस्वीर देख पाएगी। ये उन फिल्म निर्माताओं पर भी एक थप्पड़ होगा जिन्होंने इस त्रासदी का मजाक उड़ाया है। धन्यवाद कंगना जी। वहीं आपको बता दें कि कई बॉलीवुड स्टार्स और साथ साथ फिल्म निर्माता भी कंगना का सपोर्ट कर रहे हैं, पर वहीं पर कुछ कंगना के खिलाफ है और कह रहे हैं कि बीएमसी ने जो किया बिल्कुल सही किया। कंगना को एक सबक की जरूरत थी। कंगना को सबक सिखाने के लिए ये एक अच्छा तरीका है। वो अपनी जुबान पर बिल्कुल भी लगाम नहीं रखती। वहीं आपको बता दें, जहां एक तरफ बीजेपी के समर्थक उनका समर्थन कर रहे हैं, तो वहीं पे शिवसेना के समर्थक उनकी आलोचना भी कर रहे हैं। उन लोगों का कहना है कि कंगना सिर्फ ये टीआरपी के लिए कर रही हैं। अब कंगना रनौत को कोई काम नहीं देगा, इसलिए वो सब कर रही हैं। वहीं पर बीजेपी समर्थनों का कहना है कि कंगना रनौत को किसी के काम की जरूरत ही नहीं है। वो अपना काम खुद करती हैं। वो एक फिल्म निर्माता भी है। वो अपनी फिल्में खुद बनाती हैं। वहीं आपको बता दें कि कंगना को मुंबई महाराष्ट्र का अगला सीएम बनाने तक की भी बात हो चुकी है। ट्विटर पर कई नेता ट्वीट कर रहे हैं कि कंगना को हम अगला महाराष्ट्र का सीएम देख रहे हैं। आपको बता दें कि कंगना रनौत ने मुंबई को पीओके से तुलना की थी, जिसके बाद इतना बवाल मचा और उसके एक दिन बाद ही कंगना रनौत के ऑफिस को बीएमसी ने तोड़ने की ठानी। वहीं पर आपको बता दें कि अब कंगना का केस हाई कोर्ट में है, जहां पर न्यायपालिका ने भी बीएमसी की आलोचना की है। उन्होंने कहा कि आपको ये हक किसने दिया, जब पहले से ही कंगना को 30 दिन का समय मिल चुका था, तो आपको ऐसी क्या जल्दी थी कि आपने एकदम से जाके कंगना का घर तोड़ने की हिम्मत की। वहीं आपको बता दें कि ट्विटर पर कई लोग ये भी कह रहे हैं कि घर तो शाहरुख खान का भी टूटा था, कपिल शर्मा का भी टूटा था, पर इतना हंगामा किसी ने नहीं किया जितना कंगना रनौत ने किया। बीएमसी कई बॉलीवुड स्टार्स के घर अब तक तोड़ चुकी है, पर किसी ने आलोचना नहीं की। कंगना रनौत सब कुछ ये पब्लिक स्टंट के तहत कर रही हैं। वो खुद को फेम लेने के लिए कर रही हैं। ये कंगना का राजनीति में आने का एक निशाना है। वो राजनीति का हिस्सा बनना चाहती है, क्योंकि अब उनको फिल्मों में कोई नहीं लेगा, तो ये एक राजनीति स्टंट है, जिसके चलते वो बीजेपी का समर्थन कर रही है, जिसके चलते वो चाहती हैं कि बीजेपी उन्हें सपोर्ट करे और वो भी एक नेता बने। खैर, इन बातों में कितनी सच्चाई है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। ऐसी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहें नेक्स्ट 9 न्यूज और मैं हूं आपके साथ सादिका कौर।